give it time. ये रहा एप्पल का 20 वाट पावर एडाप्टर जो मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है 1529 रुपीज़ में। तो इसको हम अनबॉक्सिंग करते हैं। पहले से अनबॉक्सिंग किया है, 1 वीक हो गया, फिर से अनबॉक्सिंग करते हैं आपके लिए। ये रहा कुछ पुस्तक, देखो कितना सारा पुस्तक, मतलब बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन। इसको हम साइड में रखते हैं, और भी है तो भी साइड में, इसको भी साइड में। और ये रहा पावर एडाप्टर, 20 वाट का पावर एडाप्टर है ये एप्पल का, देख सकते हैं। ये रहा टाइप सी टू लाइटनिंग केबल आता है इसके साथ, ये है टाइप सी। तो यही था वीडियो।